नमस्कार, स्वीट किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे हल्दी की सब्ज़ी। तो इसके लिए सबसे पहले हल्दी को अच्छे से धो लेंगे। अब इसे छील लेंगे। सारी हल्दी को छील के तैयार कर ली है। अब हम इसे कद्दूकस कर लेंगे। हल्दी को कद्दूकस करके तैयार कर लिया है। अब थोड़ी सी अदरक लेंगे और एक हरी मिर्च लेंगे। अब अदरक को भी ग्रेट कर लेंगे। और हरी मिर्च को काट लेंगे। हम गैस पे कढ़ाई रखेंगे और इसमें 2 टेबल स्पून तेल डालेंगे। अब 2 टेबल स्पून घी डालेंगे। अब इसे गरम करेंगे। अब ये गरम हो गया है, तो अब हम इसमें थोड़ी सी हींग डालेंगे। राई डालेंगे 1 छोटा चम्मच। एक छोटा चम्मच जीरा डालेंगे। 1 छोटा चम्मच सौंफ डालेंगे। हरी मिर्च और अदरक डालेंगे। अब ये हल्दी डाल देंगे। अब इसको मीडियम फ्लेम पे 1-2 मिनट के लिए सेक लेंगे। एक छोटा चम्मच नमक डालेंगे। एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे। मसाले आप स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। अच्छे से मिला लेंगे। अब इसे ढक देंगे और लो फ्लेम पे पकने देंगे। ये सब्जी पक चुकी है। अब इसमें हम मिर्च पाउडर डालेंगे। और ये आधा कटोरी फ्रेश दही है, ये डालेंगे। और मीडियम फ्लेम पे इसको लगातार चलाते हुए मिलाएंगे। हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और
ढक देंगे और दही को भी पकने देंगे। अब ये सब्जी बनके तैयार हो गई है। अब इसे सर्व करेंगे। ये बहुत ही अच्छी हल्दी की सब्ज़ी बनके तैयार हुई है। इसको आप चपाती पराठे किसी के साथ में भी खा सकते हैं। थैंक यू।